हेलो दोस्तों, एस के इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपको स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास एक कंपनी का होम थिएटर रिपेयर होने आया है और ये काफ़ी अच्छा होम थिएटर लग रहा है, मुझे तो सुंदर लग रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें अकोस्टिक ट्यूनिंग है, यहाँ पे हाई और लो बेस खेलने के लिए है और यहाँ पे ये बैलेंसिंग है, RUC अनबैलेंस। यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइन इनपुट और यहाँ पे स्पीकर आउटपुट होता है, जो भी है स्पीकर लगता है। और ये प्री सोन्स ये इस कंपनी का है, जो भी है ये 3.5 इस तरह से है। तो इसके अंदर जो प्रॉब्लम है, जैसे इसे ऑन कर रहे हैं तो टिक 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 कर रहा है बस ये, ठीक है। तो मैं चलिए आपको ऑन भी करके दिखा देता हूँ। ये पावर प्लग में लगा हुआ है और ये इसकी मेन लीड है। और देखिए ये प्रॉब्लम है अंदर, ये देख सकते हैं, ये देखिए बेस का जो स्पीकर है टिक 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 कर रहा है बस। ये आपने देख लिया प्रॉब्लम क्या है इसके अंदर। अब हम इसको करते हैं चलिए रिपेयर। इसमें ऐसी क्या प्रॉब्लम आई होगी जिस वजह से ऐसी दिक्कत दिखा रहा है। तो चलिए पहले कर देते हैं कैमरे को सेट और इसे यहाँ से खोल लेते हैं बैक साइड से। तो हमें ये खोलना होगा सबसे पहले बैक साइड से इसके सारे पेज। तो यहाँ पे इसके हमें जो है ना सारे पेज खोल लेंगे। देखो कुछ ना कुछ ही अच्छी कंपनी का है, इसमें कुछ ना कुछ तगड़ा ही सर्किट होगा, क्योंकि जुगाड़ वाला सर्किट नहीं होगा। क्योंकि जिस हिसाब से इसकी बनावट है, बक्से की बनावट है, पीछे प्लेट लगी हुई है, ये वुडन की नहीं है, ये भी हमारी जो है मेटल में दे रखी है। और इसकी फिनिशिंग मेन लीड के हिसाब से लग रहा है कि ये 2-4 हज़ार रुपये का माल है, ठीक है। तो अब यहाँ पे ना इसे खोल लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये आप हमने खोल लिया और यहाँ पे आप देखेंगे सिंगल पीसी भी दे रखी है पूरे ही सेट के अंदर। और देख सकते हैं अंदर की तरफ फॉर्म भी काफ़ी अच्छा दे रखा है, ये देखो बेस वेस के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारे सामने जो कंडीशन दिख रही है, पहले हमें यही चीज़ देखना है फिजिकल कुछ ख़राब तो नहीं है। फिजिकल का मतलब पीसी में कोई डिफेक्ट तो नहीं है। तो पहले कनेक्टर निकालते हैं भाई इसका, ठीक है। यहाँ से कनेक्टर निकालेंगे पहले। ये कनेक्टर लगा हुआ है ब्लू वाला यहाँ पर है और रेड वाला यहाँ पर। और सबसे पहले कनेक्टर रिमूव करेंगे सारे। कनेक्टर रिमूव कर लिए हमने। अब हम यहाँ पे एक बार सारे इन चीज़ों को चेक कर लेंगे। तो जब दोस्तों ऐसी प्रॉब्लम आए ना, सबसे पहले हमें क्या चेक करना है, ये जो आप यहाँ पे फिल्टर कैपेसिटर देख रहे हैं, इसमें जो पहले आईसी आप देखो ना, ये जो आईसी लगी हुई है 7265 नंबर आईसी लगी हुई है। पहले ये हटाते हैं इसका, ये मेन लीड हटाते हैं, थोड़ा सा डिस्टर्ब ना हो। देखो ये अब यहाँ पे जो आप ये आईसी देख रहे हैं, ये जो आईसी लगी हुई है ना इसके अंदर, ये इस आईसी का नंबर है 7265। यहाँ पे 7265, ये शायद आपको दिख रहा होगा, ये देखो 7265 आईसी है ये बड़े वाली। अगर इसके अंदर ये शॉर्ट हो गई, क्योंकि यही इसके अंदर सिर्फ एक आईसी है और इसके अंदर कोई भी साउंड की आईसी नहीं है, ठीक है। अगर ये शॉर्ट हो गई तब भी ऐसी दिक्कत दिखाएगा। अगर इसके जो डायोड लगे हुए हैं SMD नीचे तरफ लगे होंगे, वो शॉर्ट हो गए तब भी दिक्कत दिखाएगा। अब यहाँ पे क्या है कि एक बार जो ना बोर्ड को हम खोल लेंगे, ये जो कंप्लीट बोर्ड है इसको खोल लेंगे पूरे को, और तब हम चेक करेंगे, क्योंकि ये बोर्ड पूरा फिटिंग के साथ लगा हुआ है। तो चलिए इसे पहले खोल लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने जो है बोर्ड खोल लिया है, मतलब जो पेच वेच है वो खोल लिए हैं। अब एक बार इसे सीधा करके जो है ना, इसका सबसे पहले SMD डायोड चेक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं 4 डायोड लगे हुए हैं इसमें SMD, 1 2 3 4। ये इसकी 12012 को बना रहे हैं, ठीक है। हमें चारों डायोड चेक करने हैं और ये लेट तक चेक करने हैं, क्योंकि साथ में कैपेसिटर लगे हुए हैं इनबिल्ड सर्किट के अंदर लगे, क्योंकि सर्किट के अंदर हर किसी पे चेक करने नहीं आते। तो मैं बता रहा हूँ, जब भी सर्किट के अंदर चेक करो तो कम से कम भी 40 से 50 सेकंड तक लगा करके रखो कंटिन्यूटी। तो पहले ये वाले चेक करते हैं। देखो रेजिस्टेंस आ रही है, चेंज होती जा रही है, इसका मतलब ठीक है। फिर यहाँ से देखेंगे किलो ओम में आ रही है, चेंज होती जा रही है। ऊपर देखते हैं, यहाँ बीप आ रहा है, थोड़ी देर रुकेंगे। ये देखो रीडिंग बढ़ गई, ठीक है, इसका मतलब ठीक है। अगले पे देखते हैं, ये बढ़ गई, इसका मतलब यहाँ पे ठीक है। यहाँ पे जिनर डायोड लगा हुआ है, ठीक है। SMD कैपेसिटर है, इस पे बीप आ रहा है, लेकिन थोड़ी देर बाद देखिए बढ़ गया, चार्ज हो गया, ठीक है। एक कैपेसिटर इधर लगा हुआ है, इस पे बीप आ रहा है, थोड़ी देर वेट करेंगे, बढ़ गया, ठीक है। तो दोस्तों जो हमारी सप्लाई सेक्शन है ना, वो हमारा बिल्कुल ठीक है। अब इसके अंदर सीधी सी बात है, कुछ नहीं करना, आईसी निकालो, आईसी चेंज करो। आईसी ही ख़राब है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा हीटिंग की वजह से यहाँ पे जो कलर है वो PCB का कलर भी चेंज हो गया है।
तो चलिए दोस्तों, अब हम इसकी आईसी को यहाँ से खोल लेंगे। ठीक है, पहले ये डी सोल्डिंग कर लेंगे और सारे कनेक्टर्स निकाल के पहले इसकी आईसी को बाहर निकालते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ठीक है, अभी जो देखो दोस्तों, मैंने सर्किट की जो आईसी है वो यहाँ से निकाल दी है, क्योंकि दोस्तों जब हमारे डायोड्स भी ठीक हैं और इसमें कोई क्लास डी आईसी भी नहीं लगी हुई है इस तरह की, आप देख सकते हैं ये सारी 4558 प्रीएम्प के लिए आईसी लगी हुई हैं और इसमें सिर्फ एक ही आईसी थी और इसमें कुछ है भी नहीं है और फिल्टर कैपेसिटर भी ठीक थे और सप्लाई पे हमारी शॉर्टिंग भी नहीं आ रही थी। लेकिन जिस समय पे वर्किंग टाइम था उस समय पे हमारी शॉर्टिंग दिखा रहा था। तो अब हमें करना क्या है, यहाँ पे जो 2 कैपेसिटर हैं इसे ऑन करके वोल्टेज चेक करनी है। तो काम करने के लिए दोस्तों क्या था, जो कनेक्टर था मैंने यहाँ से हटा दिया था। अब मैं इन पे एक बार 220 वोल्ट दे करके यहाँ पे दोनों कैपेसिटर पे 12 और -+12 वोल्ट ये चेक कर लेता हूँ दोनों पे। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखेंगे ये उल्टी साइड से, अगर मैं यहाँ पे पिन की बात करूँ तो एक कैपेसिटर की पिन यहाँ आ रही है, एक कैपेसिटर की यहाँ पे आ रही है। तो चलो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, थोड़ा सा ना इस तरह से कर लेंगे जो टच वच ना हो। तो लाइन दी, लाइन देने के बाद अभी मैं जो यहाँ पे देख रहा हूँ तो मुझे फ्रंट साइड पे लाइट महसूस हो रही है। मैं फिर भी एक बार जो है यहाँ पे कैपेसिटर चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे 16 वोल्टेज आप देख सकते हैं। एक मिनट, मैं इसको सेट को दोबारा से ऑन कर लूँगा। तो मैं यहाँ पे एक बार सेट को सही तरीके से ऑन कर लेता हूँ। हम पहले मेन कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक कर लेंगे कितनी आ रही है। अभी मेन कैपेसिटर पे नहीं आई है, मैं इसको देख लेता हूँ। यहाँ पे अभी लाइन आई है नहीं, ये ठीक है लाइन। तो पहले यहाँ पे मेन कैपेसिटर पे वोल्टेज नहीं आ रही है, वो देख लेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक और कनेक्टर लगा हुआ है, कनेक्टर हट चुका है। इसको सही तरीके से लगाता हूँ, लग गया। हाँ ठीक है, अब एक बार इसे ऑन कर लेते हैं। ऑन हो गया। ठीक है, अब एक बार वोल्टेज चेक कर लेंगे। तो पहला कैपेसिटर यहाँ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं माइनस के 18 वोल्टेज आ रहे हैं, वो सॉरी प्लस के 18 वोल्टेज। एक कैपेसिटर यहाँ हो गया। ठीक है, यहाँ तक बिल्कुल ओके है। उसके बाद में दोस्तों जो दूसरा कैपेसिटर लगा हुआ है वो आगे की तरफ कैपेसिटर लगा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो दूसरा कैपेसिटर है वो नीचे की तरफ है। ठीक है, यहाँ पे मीटर को ऑन कर लेता हूँ दोबारा से। देखो एक कैपेसिटर यहाँ पे, अगर मैं इसे ग्राउंड पे करता हूँ, देखो यहाँ पे हमारी माइनस के 18 वोल्टेज। ठीक है, यहाँ पे माइनस के 18 वोल्टेज, यानी माइनस कैपेसिटर पे यहाँ पे प्लस के 18 वोल्टेज बिल्कुल करेक्ट है। इसका मतलब यहाँ पे हमारा सेट चल चुका है। मैं फ्रंट साइड पे देखता हूँ, आपको दिखा देता हूँ एक बार सर्किट को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लू लाइट भी यहाँ पे आ चुकी है। तो जो प्रॉब्लम थी हमारी आईसी की, तो अब एक बार आईसी डालते हैं इसके अंदर। तो हमारे पास एक यहाँ पे पुरानी ओरिजिनल 7265 आईसी रखी हुई है, देख सकते हैं 7265 आईसी है। ठीक है, तो हम इस आईसी को इसके अंदर डालते हैं। तो हम यहाँ पे अभी सेट कर लेंगे इसके अंदर इस आईसी को। हीट कंपाउंड लगा लेंगे थोड़ा सा, वैसे वहाँ पे ऑलरेडी लगा हुआ है। ठीक है, अपने पास से फिर भी इस पे हम लगा लेंगे हीट कंपाउंड। ठीक है, इस आईसी पे। तो हमने यहाँ पे आईसी ली, हीट कंपाउंड लिया, ओरिजिनल हीट कंपाउंड है। ओरिजिनल हीट कंपाउंड की ये पहचान है, कभी भी उसके ऊपर ऑयल नहीं आएगा। ठीक है, कितने दिन भी रख लेना ऑयल नहीं आएगा, वाल पुट्टी की तरह रहेगा एकदम मस्त। देखो इस तरह से, ये भी मैं आपको एक पहचान बता रहा हूँ। ठीक है, ये हमने ले लिया। अब यहाँ पे हमें करना क्या है, देखो आईसी को यहाँ पे सेट बिठाना है। ठीक है, इसमें ओरिजिनल आईसी चलेगी 7265। ठीक है, लोकल आईसी नहीं चलेगी क्योंकि कंपनी का सेट है। ये आईसी हमने सेट बिठा दी। अब इसका जो पेच है, पेच के साथ वार्सल लगा हुआ है एक प्लास्टिक का, इसलिए लगा हुआ है। ये इंसुलेशन बना रखी है इसने, जिससे कि हमारा ये हीट सिंक के साथ टच ना हो, क्योंकि हीट सिंक के साथ ग्राउंड भी हो सकता है और इसमें पॉजिटिव भी हो सकता है। तो चलिए वाइस को यहाँ पे सेट बिठा लेंगे। इसको यहाँ पे कस लेंगे अच्छे से। ये देखिए हमने यहाँ पे कस दिया। ठीक है, अब इसको यहाँ पे सोल्डर कर लेंगे। तो एक बार सर्किट को उल्टा करके इसकी सोल्डरिंग कर लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, अभी ये जो हमने ये छुटाया है ना, ये हमने
फैलकॉन 530 से छुटा है। अगर इसे हम नॉर्मल छुटाते क्या होता है, फट जाता। अब फट जाएगा तो होगा क्या, कस्टमर फिर ये कंप्लेन करेगा कि हमारी पहले जैसी बेस नहीं आ रही। उसका रीज़न क्या है कि यहाँ पे एयर पास होने लगती है। अगर एयर पास होएगी तो सीधी सी बात है बेस में मज़ा नहीं आएगा, बुम नहीं आएगा, भुक आएगा। ठीक है, तो वो चीज़ में मज़ा नहीं आता जब कस्टमर में कहे कि मेरा पहले जैसा मज़ा नहीं आया काम में, तो वो इरिटेटेड हो जाता है, नेगेटिव पॉइंट्स डालता है। तो आपको 5 स्टार मिलने चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सोल्डरिंग काफ़ी अच्छे से हो चुकी है, किसी में भी आपस में सोल्डरिंग टच वच नहीं है। ठीक है, तो एक बार सर्किट को चेक कर लेते हैं हम लाइन दे करके, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है। वहीं से लाइन देते हैं और सेट को आगे की तरफ से देख लेंगे। अब पहले आपने देखा था कमी क्या थी, तो सेट जो है वो ऑन हो चुका है, कोई दिक्कत सी नहीं लग रही इसके अंदर अब हमें, क्योंकि यहाँ पे नॉर्मली ऑन हो रहा है। पहले यहाँ पे शॉर्टिंग आ रही थी। ठीक है, अब देख सकते हैं ये लाइन आ चुकी है। अब इसके अंदर चलिए ऑडियो कनेक्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो ऑडियो यहाँ पे 2 ऑप्शन है इसके अंदर, बैक साइड से भी कनेक्ट कर सकते हैं, फ्रंट साइड से भी। तो हम एक बार फ्रंट साइड से कोशिश करें, क्योंकि हमारे पास सोर्स जो है फ्रंट साइड का है। तो यहाँ पे ऑक्स इन लिखा हुआ है, ऑक्स इन कराई, ये देखिए। ठीक है, ये हमने ऑडियो दी। अब एक बार यहाँ पे NCS कोई भी सॉन्ग प्ले कर लेंगे। तो हमने सॉन्ग कनेक्ट कर लिया, मतलब इसको कनेक्ट कर लिया और सॉन्ग बजाते हैं। इसका यहाँ पे वॉल्यूम भी ख़राब है दोस्तों, हमें वॉल्यूम भी डालना होगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो प्रॉब्लम थी वो ठीक हो गई। अब देखो तो दोस्तों आपको ये वीडियो हमारी कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना, क्योंकि पीसी में लगे हुए चीज़ों की भी जानकारी मैंने आपको दी और आपको कैसे ये चीज़ ठीक करनी है कंपनी की माउंटेड, तो हमने वही बताया। और आपको एक चीज़ और बताते हैं, मैंने आईसी कैसे निकाली, ये निकाली है इस हीटिंग मशीन से, क्योंकि ये बिना हीटिंग मशीन के सही तरीके से पॉसिबल नहीं है, या आप इसे सोल्डिंग पम्प से निकालोगे तो जल्दी ठंड जाएगा, क्योंकि डबल प्रिंटिंग पीसी भी है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छे तो एक लाइक कर देना और जो चैनल पे ना सब्सक्राइब करना। थैंक यू।